जल्दी खाओ और खाकर कमरे में जाओ, बहुत बदबू आ रही है। ये पापा के कपड़े हैं, ये बेबी के कपड़े हैं। ये मेरी स्कर्ट है, तुम इसे ही पहन लो। अरे आगे से तुम यहीं सोना, ये रजाई तुम्हारे लिए है। अरे पापा मम्मी, आप लोग दादी जी के साथ ऐसा नहीं कर सकते। ये बच्चों का मामला नहीं है, इसमें मत पड़ो। जब तुम बूढ़े हो जाओगे तब मैं भी तुम्हें रोटी दूंगा, पुराने कपड़े पहनने को दूंगा, टूटे फूटे कमरे में रहने को दूंगा और फटी रजाई ओढ़ने को दूंगा। माफ करें, हमसे भूल हो गई। अगर आपको पसंद आया तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब करें।